अगर बाय द वे आपके पास कोई पंखा है, जाम चल रहा है या काफ़ी पंखे से किट किट की आवाज़ आ रही है, तो इसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम जो होता है बैरिंग का होता है। और मैं एक सीलिंग फ़ैन खोला हूँ, तो सीलिंग फ़ैन में यहाँ पर देखिए कि ये 2 बैरिंग लगा हुआ है, लेकिन 2 बैरिंग आप निकाल लीजिएगा, तो निकालने के बाद डायरेक्ट मार्केट जाइएगा लेने के लिए, तो मार्केट से सीधा पूछा जाता है इसकी नंबर। तो जब भी आप परचेज कीजिए तो इसको नंबर के हिसाब से कर सकते हैं। तो बात होता है क्या कि यहाँ पे एक टॉप में यानी ऊपर में भी लगा हुआ है, बॉटम में भी लगा हुआ है बैरिंग। तो अब ये बैरिंग कौन सा है? तो ये जो बैरिंग होता है जो टॉप में लगा होता है, इसे मार्केट में आप अगर परचेज करना चाहते हैं तो 6202 के नाम से लेना होगा, और नीचे वाला बैरिंग जो होगा वो 6201 के नाम से लेना होगा। अगर आप चाहते हैं कि और भी यूजफुल वीडियो देखें और पूरा का पूरा सीलिंग फैन के बारे में डिटेल से जानकारी ले कि कौन सा बैरिंग, कौन सा पार्ट्स, कौन सा स्टेटर, तो इस तरह का सारा डिटेल हम प्रॉपर आपको देंगे। इसके लिए आप डिस्प्ले पे दिए हुए नंबर पर कॉल कीजिए। धन्यवाद।